तो हेलो गाइस, ये देख सकते हैं आप, अभी मेरा फ़ैन बन के हो गया है रेडी। और ये देख सकते हैं अभी हम लोग सीरीज लैंप से भी चेक कर रहे हैं इस फ़ैन को, और ठीक ठाक चल रहा है, स्पीड भी सही है। और ये देख सकते हैं आप, सीरीज में देने में ठीक ठाक से चल रहा है। इसमें 315 कैपेसिटर भी लगा हुआ है, ये देख सकते हैं आप। और जब भी आप अगर फ़ैन वगैरह अगर रिपेयर अगर करते हैं और डायरेक्ट लाइन देकर चेक नहीं करिए, पहले सीरीज लैंप से चेक करिए, क्योंकि कभी कभार होता है कि बॉडी में करंट भी आता है, जिसके कारण से फ़ैन शॉर्ट करके ख़राब हो जाता है। तो ये सीरीज लैंप से इस तरह से करके चेक करें दोस्तों। और अगर हमारा चैनल पे आप नए हैं तो वीडियो